अरे मम्मी मम्मी जल्दी खोलो, बहुत जोर से भूख लगी है। अरे यार मम्मी तो आज भी घूमने गई है। चलो मैं नीचे से जाके देखती हूँ, शायद मम्मी ने ड्रॉर में पैसे रखे होंगे। उत्तरी इसमें पैसे है। चलो अब दद्दू के पास। अरे यार आज तो दुकानदारी में थोड़ी भी बोनी नहीं हुई है। चलो मैं चीजों को सरिया देता हूँ और नींबू का अचार खा के दुकानदारी को शुरू करता हूँ। अरे दद्दू देख नहीं रहे, जल्दी से 2 पैकेट अपने पास रख देती हूँ और बाकी का अंकल जी ये लीजिए, नीचे गिरा हुआ था। और अंकल जी मेरे को जल्दी से केकड़े का चिप्स दीजिए। रुको बेटा लेके आ रहा हूँ। चलो अंकल जी जब तक लेके आ रहे हैं तब तक मैं ये चुपके से ये आमोट खा लेती हूँ। और दोस्तों आप लोग से एक शिकायत है, आप लोग वीडियो को पूरा देख लेते हो बट इस वीडियो को सब्सक्राइब नहीं करते, तो आज याद से सब्सक्राइब करना।